छत्तीसगढ़ में मानसून का कहर, 8 जुलाई को रायपुर समेत इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में मानसून का कहर जारी है। छत्तीसगढ़ के रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बालोद, कांकेर, खैरगढ़, छुईखदान, गढ़ई, मोहल्ला, मानपुर, अंबागढ़ी सहित बिलासपुर संभाग में लगातार बारिश हो रही है। मूसलाधार बारिश की वजह से छत्तीसगढ़ के कई हिस्सों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि 8 जुलाई को पूरे छत्तीसगढ़ में बारिश दर्ज की जाएगी। 9 जुलाई से छत्तीसगढ़ में बारिश की गतिविधियों में कमी आ सकती है।